जिस दिन तुमने छोड़ना सीख लिया, उसी दिन तुम्हारे जीवन में चमत्कार होने लगते। तुम्हें वो चीजें मिलने लगती हैं जिनकी तुमने कल्पना भी नहीं की थी, क्योंकि अब तुमने रास्ता खोल दिया है। पकड़ना रास्ते को बंद करता है, छोड़ना रास्ते को खोल देता है। छोड़ने का अर्थ है अहंकार को गिराना। पकड़ हमेशा अहंकार की होती है। अहंकार चाहता है कि सब कुछ उसके नियंत्रण में हो, लेकिन जीवन कभी किसी के नियंत्रण में नहीं आता। जब तुम अहंकार छोड़ते हो तो तुम पहली बार विनम्र होते हो, और विनम्रता ही वह द्वार है जहां से जीवन की कृपा बहती है। जिसने छोड़ दिया उसके पास सब आ गया, क्योंकि अब उसके भीतर खालीपन है, और वही खालीपन जीवन की कृपा को जगह देता है।